जो आपका IGM मुंबई में असिस्टेंट, ऑफिस असिस्टेंट एंड बुलियन असिस्टेंट के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होना है उसका ये क्या है, ये नेगेटिव मार्किंग का नोटिस है। ऑफिशियल नोटिस मैं आपको बता देता हूँ, जो कि आप उसकी वेबसाइट पे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वहाँ पर डला हुआ है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ यहाँ से। ओके, देखो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ठीक है। ये रहा इसका, ये जो एडवर्टाइजमेंट निकली थी ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इंडिया गवर्नमेंट मुंबई की, ठीक है। और यहाँ पर जो आपका पेपर होना है वो होना है इस वाली पोस्ट का, पोस्ट नंबर 10 और 11, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट एंड जूनियर बुलियन असिस्टेंट। इन दो की टाइपिंग टेस्ट का ये नेगेटिव मार्किंग का फॉर्मूला इन्होंने दिया है नोटिस में। तो ये इसी नोटिफिकेशन में मिल जाएगा आपको, पेज नंबर लास्ट में, पेज नंबर 70 आई थिंक, ठीक है। ओके, 15 अपेंडिक्स सेकेंड, ये रहा 16-17 पेज पे है, ठीक है, 17 पेज पे है। और इसमें क्या होना है, जो आपकी टाइपिंग होनी है उसमें है नेगेटिव मार्किंग। तो ये पढ़ लीजिए आप यहाँ से, गाइडलाइन फॉर एवेल्यूएशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट। यदि आप इंग्लिश में करते हैं तो उसमें चाहिए पड़ेगी आपके लिए कितने की स्पीड, 40 की, और हिंदी में चाहिए है 30 की स्पीड। तो जो आपकी टाइपिंग टेस्ट का टाइम रहेगा वह रहेगा 10 मिनट का। और स्पीड क्राइटेरिया दोनों के लिए देखिए यहाँ पे लिखा है। इंग्लिश के लिए कितनी चाहिए, इंग्लिश के लिए चाहिए है 40 वर्ड पर मिनट, ठीक है। और यहाँ जो हिंदी है, हिंदी के लिए चाहिए है 30 वर्ड पर मिनट। तो नेचर ऑफ मिस्टेक इस प्रकार से माइनस मार्किंग होगी, ये मैंने आपको दूसरी वीडियो में फुल डिटेल में समझाया है, आप स्क्रीन पॉज करके भी पढ़ लें। फुल मिस्टेक, वेस, हाफ मिस्टेक वगैरह वगैरह, ठीक है। मेन जो आती है आपके लिए माइनस मार्किंग के लिए, आप यहाँ से देख सकते हैं, क्राइटेरिया फॉर कैलकुलेटिंग ऑफ टाइपिंग स्पीड एंड एरर। आपकी जो स्पीड है वह किस प्रकार से काउंट की जाएगी। जैसे इन्होंने कहा है कि आपकी जो एक वर्ड है वह हम 5 की स्ट्रोक का मानेंगे। स्ट्रोक का मतलब क्या होता है, शुद्ध हिंदी में समझिए, जैसे कि आपका यहाँ पे कीबोर्ड है, तो ये कीबोर्ड है, इसमें जो ये कीज़ हैं इनको आप हिंदी में बोल सकते हैं ये बटन है, ठीक है। तो 1 मिनट में आपने कितनी की प्रेस की, ठीक है, तो कितनी की प्रेस की आपने 1 मिनट में, तो उस प्रकार से वर्ड पर मिनट काउंट होता है। तो ये बोल रहे हैं कि एक वर्ड में 5 की स्ट्रोक होंगे तो उसे हम एक वर्ड मान लेंगे। अब वर्ड और लेटर क्या होता है, मैं आपको बीच में एक वीडियो कट करके लगा दूंगा, दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन वर्ड एंड लेटर, लेटर और वर्ड, इन दोनों के बीच में क्या अंतर है, ठीक है। तो 1 सेकंड में बताता हूँ मैं आपको। वर्ड को हिंदी में क्या बोलते हैं, वर्ड को हिंदी में बोला जाता है शब्द, ठीक है। और लेटर क्या होते हैं, लेटर जैसे अगर आपने इंग्लिश की ABCD में क्या होते हैं, ABCDEF, इस प्रकार से इंग्लिश की ABCD होती है। तो ये जो सिंगल है ना, जैसे D है तो D एक लेटर है, E है तो E दूसरा लेटर है, F एक दूसरा लेटर है, और इन लेटर से मिलके बनता है जैसे ABCD। तो इन ये क्या है, ये लेटर है, ठीक है। और इन लेटर से मिलके बनता है एक वर्ड, ठीक है। और जैसे हिंदी में और समझाएं तो जैसे वर्ड है, वर्ड एक शब्द है। तो कोई भी शब्द कब बनता है, एक कोई भी शब्द बनता है उनसे मिलके, जो हिंदी के वो हैं जैसे आ अनार के, आ आम के, ई इमली के, तो इनसे ये स्वर हैं, ठीक है, ये स्वर हैं। और इन स्वर से मिलके बनता है एक शब्द, और शब्द से मिलके बनता है एक पैराग्राफ, ठीक है। पैराग्राफ जैसे मैं शब्द से मिलके बनेगा पहले अब सेंटेंस, जैसे मैं खाना खाता हूँ, एक पूरी लाइन हो गई, तो वह क्या है, एक सेंटेंस है। और सेंटेंस से मिलके क्या बनता है, एक पैराग्राफ, ठीक है। तो आप इतना अंतर समझ गए होंगे कि लेटर क्या है और वर्ड क्या है। और जो एरर काउंट होंगी, एरर मीन्स आपने जैसे डबल स्पेस लगा दिया, सिंगल लगाना था, या कोई है ना मिस्टेक कर दी, तो वो एरर काउंट होंगी। तो जब आप 5 मिस्टेक कर दोगे तो वो एक एरर बन जाएगा, है ना। और अभी तो इस प्रकार से आपकी नेट वर्ड स्पीड का ये फॉर्मूला है। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइपिंग की है,
मैंने अभी जस्ट टाइप किया है, मेरी टाइपिंग का रिज़ल्ट है, मैंने इस ऐप पर टाइपिंग की है अभी, ठीक है। ये कौन सा ऐप है, ये जो भी ऐप है टाइपिंग जो भी, खैर अपन को क्या उससे, देखो टाइपिंग सॉल्यूशन वगैरह कोई एक ऐप है, ठीक है। टाइपिंग मास्टर, हाँ टाइपिंग मास्टर बोलते हैं ना, वो वाला ऐप है। तो मैंने यहाँ पर टाइपिंग की है, अभी आप देख सकते हैं मेरी यहाँ पे जो, देखिए यहाँ दो प्रकार की कैलकुलेटिंग मेथड है, यानी जो स्पीड है वह यहाँ पे आपकी दो प्रकार से काउंट की जाएगी। एक तो की जाएगी आपकी रिजल्ट कैलकुलेशन मेथड 1 एंड मेथड 2। तो आपकी जो IGM मुंबई में टाइपिंग टेस्ट काउंट होगी वह होगी मेथड 1 से। इसमें लिखा है 1 वर्ड इक्वल टू 5 की स्ट्रोक, ठीक है। और आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं यहाँ भी यही लिखा है, तो ये लिखा, ठीक है, 1 वर्ड इक्वल टू 5 की स्ट्रोक और 1 एरर इक्वल टू 5 की स्ट्रोक। तो एक शब्द आपका 5 की स्ट्रोक करेंगे तब आपका एक वर्ड बनेगा, ठीक है। तो ये में जैसे मैंने अभी ये टाइपिंग की है, तो इसमें देखें आप मेथड 1 से आपकी वहाँ पर रिजल्ट काउंट होगा, तो वर्ड काउंट होंगे जो, ठीक है। यहाँ मैंने जो टाइपिंग की है वहाँ एक्यूरेसी है 99%, और यहाँ पे मेरी स्पीड आई है, ये ऊपर वाली है, ठीक है, ये ऊपर वाली स्पीड है मेरी। नेट स्पीड है वर्ड पर मिनट में 49.3, जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी यहाँ से रिजल्ट मेथड में आप समझ सकते हैं, है ना, स्क्रीन पॉज करके समझ सकते हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा। और मैंने दूसरा इसी के बाद जस्ट जब मैंने ये टेस्ट फिनिश किया तो इसी के बाद 1 मिनट का रेस्ट लेके 2 मिनट का मैंने दूसरा टाइपिंग टेस्ट किया। तो ये रहा दूसरा टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट। मैंने इसको बहुत ही धीमे धीमे अच्छे से इसे टाइप किया, तो यहाँ मेरी जो एक्यूरेसी है वह आई 100%। मीन्स मैंने यहाँ पे एक भी गलती नहीं की, ये 100% एक्यूरेसी के साथ मैंने टाइप की। बट मैं, और यहाँ पे मेरी जो वर्ड पर मिनट स्पीड आ रही है वो आ रही है 49 की, और वहाँ आपको चाहिए इंग्लिश में 40 की, 40 की। मैंने इंग्लिश टाइप किया है, इसको इंग्लिश में टाइप किया है ये। और यदि आप, लेकिन मेरी इतनी अच्छी स्पीड क्यों आई, क्योंकि मैं इसको कभी काउंट करता ही नहीं हूँ मेथड 1 को, मैं हमेशा मेथड 2 देखता हूँ, जो कि है एक शब्द को मिला के रिजल्ट बनता है, चाहे आपका एक शब्द 8 की स्ट्रोक की हो आपने या 2 की स्ट्रोक की हो। तो मैं इसको ध्यान में रखता हूँ। यहाँ एक्यूरेसी 100 है और नेट वर्ड पर मिनट मेरी स्पीड है 39.2। तो मुझे यहाँ बूस्ट मिलता है मोटिवेशन टाइप की, यार मेरी 1% अभी कम आ रही है स्पीड, मुझे और कोशिश करनी चाहिए। जबकि एक्चुअल में मेरी इतनी आएगी, ठीक है, वो काउंट करेंगे उनके रिजल्ट के हिसाब से इतनी आएगी, लेकिन मैं यही देखता हूँ कि मेरी यार अभी और कम है, मुझे और टाइप करना चाहिए। तो 39.2 यहाँ पर ये ब्लैंक स्पेस की है, ठीक है। और जो एक्चुअल में वो काउंट करेंगे वो 49 की करेंगे। खैर देखते हैं, पेपर का रिजल्ट हम आपको ज़रूर दिखाएंगे कि किस प्रकार से उन्होंने रिजल्ट बनाया है, वो इस मेथड से बनाएंगे या इस मेथड से। बट आई एम श्योर 100% दे विल गिव रिजल्ट फ्रॉम दिस मेथड रिजल्ट कैलकुलेशन मेथड 1 वर्ड इक्वल टू 5 की स्ट्रोक, ओके। सो इफ़ यू कैन अंडरस्टैंड देन लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल, ओके। अभी मैं आपको इसका मैंने जहाँ पे टाइप किया है वो किया है, एक ऐप है मास्टर टाइपिंग, ठीक है, दिख रहा है। इसको मैं अभी ओपन करके दिखा देता हूँ। अभी मैंने जो 100% एक्यूरेसी है वो मैंने अभी कट नहीं की है। और यहाँ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, देखिए ऐसे इंटरफेस खुलता है अगर आपने कभी इस पर टाइपिंग की है तो, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ मेरी एक्यूरेसी है 100% और नेट वर्ड पर मिनट जो कि मैं काउंट करता हूँ मेथड 2 का, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि स्पीड मेरी कम है, मुझे मेहनत करनी चाहिए। 39.2 की स्पीड आ रही है। और यहाँ मेरी स्पीड कभी कभी 48 भी आई है, वो मैं खैर बाद में बताऊँगा कभी। रिजल्ट वो काउंट करेंगे आपकी इस मेथड से, मेथड 1 से। यहाँ पर जो नेट स्पीड लिखी है 49 की, ये है मेरी एक्चुअल स्पीड उनके हिसाब से, ठीक है। तो जो भी एरर हिट्स वगैरह हैं आप यहाँ सब कुछ काउंट कर सकते हैं भाई। बस थोड़ा सा स्क्रीन पॉज कीजिए और जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला ये रहा आपका फॉर्मूला, ये है फॉर्मूला, ठीक है। यहाँ पे ये है, इस फॉर्मूला से आप स्पीड निकाल सकते हैं। आप अपनी स्पीड निकालिए। क्राइटेरिया फॉर कैलकुलेटिंग
कैलकुलेशन ऑफ एरर जो मिस्टेक की हैं वह कैसे निकालेंगे। और सबसे अच्छी बात, जो कैंडिडेट जनरल कैटेगरी से हैं उनके लिए 5% रिलैक्सेशन है, तो कोई ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना। और जो भी अदर कैटेगरी के हैं जैसे कि SC ST OBC तो उनके लिए OPH कैंडिडेट, उन सब के लिए 7% मिस्टेक का यहाँ पर एरर अलाउ है, ठीक है, 7% एरर अलाउ है। तो आई होप कि आप माइनस मार्किंग का फंडा समझ गए होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।